तो यहाँ से इसको स्क्रू को हटाना है। अभी इसको बैक पैनल का स्क्रू निकालेंगे। अभी टॉप पे इस तरीके से रखना है। तो यहाँ पे अर्थिंग का स्क्रू होता है, ये अर्थिंग का स्क्रू निकाल लिया है। यहाँ पे लॉक्स होते हैं वायरिंग का लॉक्स को हटाना है। तो इसको भी हटाना ज़रूरी होता है। प्रेशर सेंसर पाइप है, इसको भी रिमूव करना है। और ये हीटर के सप्लाई को भी डिस्कनेक्ट करना है। उसके बाद कैपेसिटर का भी वायर्स डिस्कनेक्ट करना है। तो उसके बाद आपका मोटर का वायर्स को डिस्कनेक्ट करना है। ये सभी वायरों को हटाना है, साइड में लेना है, ताकि आपका मशीन खोलने में आसान हो जाए। भी यहाँ पे केबल टाई लगा है, इसको कट करके निकालना है। टॉप को साइड में रख लेना है। तो उसके बाद टब को खोलना है, टब रिंग को निकालना है। इस तरीके से आपके पास टेस्टर या कोई चीज़ होनी चाहिए, उससे निकालेंगे। इस तरीके से निकालेंगे। इसको हटाना है। इसके बाद पल्सेटर को निकालने के लिए इसको कैप को निकालना है। 10 नंबर का स्पैनर लगेगा, 10 नंबर का टी से उसको खोलना पड़ेगा। तो ये है हमारा 10 नंबर का टी, इससे हम इसको खोलेंगे। इसको उठाना है, इस तरीके से निकालना है इसको। ये पल्सेटर है, एजिटेटर भी बोलते हैं, पल्सेटर भी बोलते हैं। ये वॉशिंग करने वाला चीज़ है। इसको भी यहाँ पे यहाँ हब है, इसको एक नट होता है। इस नट को रिमूव करने में आसान तरीके से रिमूव करना है। जाम होता है, थोड़ा सा तक्कर लगा के घुमाना है इसको। यहाँ पे इसको लूज़ करने के बाद इसको पूरा लूज़ नहीं करना है, 5-6 थ्रेड्स को लूज़ करना है। उसके बाद उसको हैमर से मारना है। अभी इसको यहाँ पे ऐसा खोला है, तो इसको इस जो बोल्ट है उसको थोड़ा सा नीचे की तरफ देना है उसको, इस तरीके से। तो फ्रेंड्स, आपको किस टूल्स का इंतज़ार है, वही टूल है। यहाँ से आपका बहुत सारा पैसा बच जाएगा। तो ये चीज़ आपको चाहिए तो मुझे कॉल करिए, जो दिया हुआ नंबर है उस नंबर पे कॉल करिए। आपका काम में आसान काम करेंगे। इसलिए ये चीज़ को यहाँ पे लगाना होता है, यहाँ पे इस तरीके से लगाना होता है। उसके बाद हमारा ये पुलर जो है एक काम करता है। पुलर सेट होने के बाद इस तरीके से इसको घुमा के निकालना है। तो ये अब इसको इस तरीके से निकल जाएगा। इस तरीके से ड्रम बाहर आ जाएगा। और ये डिस्केलिंग का यूज़ नहीं किया तो इस तरीके से हो जाता है। डिस्केलिंग यूज़ करना बहुत ज़रूरी होता है, इसलिए डिस्केलिंग करना चाहिए। तो फ्रेंड्स, अभी ये ड्रम निकाला है, तो इस टब को बाहर निकाल लेना चाहिए हमको। तो इस तरीके से मशीन को लेटाना है, इस तरीके से पकड़ के इसको बाहर लेना है। बाहर आ गया तो उल्टा लेटाना है, इस तरीके से। तो फ्रेंड्स, अभी हमको इसको निकालना है, तो गियर बॉक्स को। तो इसके पहले आपको पुल्ली को निकालना पड़ेगा, पुल्ली को हटाना पड़ेगा। पुल्ली को निकालने के लिए इस तरीके से पकड़ के इसको ऐसा घुमाना है। ये पुल्ली एक की जगह पे रखना है। तो इसके बाद इसको मशीन को इस तरीके से खोलना है। इस तरीके से खोलना है इसको। इन चारों स्क्रू बोल्ट्स निकल गए। को हटाना है, तो प्लस असेंबली को 4 पैर हो जाता है। तो उस चारों को इस तरीके से निकालना है। इस तरीके से आपका ये प्लस असेंबली
बाहर निकल गया। इसको अलग अलग करके रखना नहीं है, ताकि कंफ्यूज हो गया तो आपको लगाने में दिक्कत हो जाएगा। तो ये इस तरीके से ही रख सकते हैं। तो इस स्प्रिंग को हटाना है। इस स्प्रिंग को हटाने के लिए आप कपड़े के मदद से हटा सकते हो, क्योंकि वो स्प्रिंग खींचते समय आपको लग सकता है, नहीं तो आपका हाथ में ग्रीस लग सकता है। इसलिए इसको अच्छे तरीके से निकाल के रखना है। तो उसके बाद यहाँ से आप लॉक को हटा सकते हैं। उसके बाद आपका ड्रेन पाइप और ड्रेन मोटर के जो गठबंधन है उसको तोड़ना है, तो उसको निकालना है इस तरीके से। उसके बाद आपका ये जो डंप वॉल है, डंप वॉल और ब्रेक एंड आर्म में जो लॉक है उसको भी निकालना ज़रूरी होता है। तो इस तरीके से इसको हटाना है। उसके बाद आप इसको इस तरीके से खोलना है। बस इस तरीके से आपका मोटर ब्लेड निकल गया। निकाल के यहाँ पे रख देना है। ये पे पाइप ट्विस्ट होता है तो कोई प्रॉब्लम नहीं, ये खराब नहीं होगा। आप इसे अदरवाइज वहीं पे रखेंगे तो भी चल जाता है। तो उसके बाद आपका ये जो ब्रेक आर्म है, ये ब्रेक आर्म को इस तरीके से हटाना जरूरी होता है। चलो अभी 10 नंबर का भी टाइम आ गया, तो 10 नंबर टी से हम लोग अभी काम करेंगे। तो ये टब सपोर्ट प्लेट है, इसको पूरा खोलने के लिए 10 नंबर का टी जरूरी होता है। इस तरीके से इसको सब पूरे खोल लेना है। तो इस तरीके से इसको बाहर निकालना है। अभी इसको बाहर निकाल के बेरिंग को रिप्लेस करना है। तो ये अभी बेरिंग से बाहर निकाल नहीं पाता, इसलिए इसको यहाँ से थोड़ा सा घिस लेना जरूरी होता है। ये बाहर आ जाता है। अभी यहाँ जो बाहर आ रहा है और ये हमको रिप्लेस करना है।